दोस्तों, आप ये थंबनेल देखकर समझ ही गए होंगे कि मैं वीडियो में आपको क्या बताने वाला हूँ। दोस्तों, आम के इस औषधीय गुण का वर्णन हमारे 4000 साल पुराने आयुर्वेद में मिलता है। यदि किसी को स्वरभंग या खांसी हो जाए तो आम के 40 ग्राम हरे पत्ते और 400 ग्राम जल को आपस में मिलाकर उबालें, और तब तक उबालें जब तक कि जल आधा न रह जाए, आधे से भी कम रह जाए, यानी कि 1/4 भाग रह जाए। तब उसको छान कर उसके पत्ते अलग कर दें और बचे हुए जल को ठंडा करने के लिए रख दें। और जब ठंडा हो जाए तो उसमें 2 से 3 चम्मच शहद मिला लें और चाय की तरह धीरे धीरे पिएं। यह औषधि एकदम रामबाण खांसी और स्वरभंग में बहुत ही कारगर दवाई है। दोस्तों, यह 40 ग्राम और 400 ग्राम का डेटा कोई प्रोफेशनल डेटा नहीं। वेदों में तो ऐसा लिखा है कि आप जितना वजन पत्तों का लें, उसके पूरे 10 गुना भारी वजन जल का होना चाहिए बस।